बहुत आसान हो रहा है। इससे ज़्यादा आसान तो कभी सेट पे भी नहीं लगा मैं। और हमारे सुपरवाइजिंग प्रोड्यूसर हैं यहाँ, बहुत ही उम्दा काम किया उन्होंने। बिना छाते के, सिर्फ वही छाते में चले जा रहे थे, हम तो बिना छाते के ही गए, जहाँ गए चले गए। चलो आपका काम हो गया सर। हाँ, तो बेसिकली नहीं, बट शूट करने में मज़ा बहुत आया क्योंकि मौसम बहुत दिनों बाद खुला है और हवा चल रही है और बहुत अच्छा लग रहा है। ठंड लग रही है, इन्हें ठंड लग रही है।